हेल्थ से जुड़ी सभी समस्याओं का समाधान पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हेल्दी हेल्थ यूट्यूब चैनल को और दबाइए इस घंटे को ताकि आप तक पहुंच सके हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले। काली खांसी यानी कुक्कुर खांसी आमतौर पर बच्चों को होने वाली समस्या है, लेकिन खतरा बड़ों को भी होता है। जाने इस बीमारी के बारे में सारी जानकारी। खांसी जुकाम होना बेहद आम बात है, लेकिन लंबे समय तक खांसी आना या अजीब सी खांसी आना सेहत के लिहाज से अच्छा नहीं है। क्या आप भी काली खांसी से परेशान हैं? अगर हाँ तो इस वीडियो में हम आपको काली खांसी से राहत पाने के तरीके बताएंगे। काली खांसी एक संक्रामक रोग है। खांसने के बाद इसके जीवाणु हवा में फैल जाते हैं, जिससे यह एक से दूसरे व्यक्ति में भी फैलता है। काली खांसी की समस्या अधिकांश बच्चों में देखी जाती है, लेकिन यह बात पूरी तरह से सच नहीं है। यह बीमारी बच्चों से लेकर किसी भी वर्ग के बच्चों में हो सकती है। यह एक श्वसन संबंधी समस्या है। लंबे समय तक ऐसी खांसी आने के बाद भी उपचार नहीं लेने से यह समस्या और भी ज्यादा बढ़ जाती है। इसका इलाज हमेशा समय पर ही करा लेना चाहिए, जिससे समय रहते इसे दूसरों तक फैलने से रोका जा सके। काली खांसी को स्थानीय भाषा में कुकुर खांसी के नाम से भी जाना जाता है। इस समस्या से पीड़ित व्यक्ति हर समय खांसता रहता है। हालांकि इसे ठीक करने के लिए अस्पतालों में कई टीके भी उपलब्ध हैं, जिससे इस समस्या का निपटारा किया जा सकता है। आइए जानते हैं काली खांसी की समस्या क्यों होती है, कौन सी जांच कराकर इसे पहचाना जाए और इसके घरेलू उपचारों के बारे में। काली खांसी क्यों आती है, क्या है उसके कारण? काली खांसी एक तरह के जीवाणु के कारण होती है, जिसका नाम है बोर्डेटेला पर्टुसिस। जब कोई संक्रमित व्यक्ति आपके आसपास खांसता है, हंसता है, बात करता है या फिर छींकता है, तो हवा में बोर्डेटेला पर्टुसिस के जीवाणु फैल जाते हैं और हवा के रास्ते आपके फेफड़ों में जाते हैं। यह फेफड़ों को जकड़ लेते हैं और बुरी तरह से संक्रमण फैलते हैं। इस जीवाणु का संक्रमण आपके गले और नाक दोनों को प्रभावित कर देता है। इस समस्या के शिकार खासकर बच्चे ज्यादा होते हैं। काली खांसी के लक्षण, सिम्टम्स ऑफ व्हूपिंग कॉफ। काली खांसी के लक्षण संक्रमित व्यक्ति में 6 से 7 दिन में दिखने लगते हैं। शुरुआत में ये लक्षण हल्के होते हैं और मामूली सर्दी जुकाम की ओर संकेत देते हैं, लेकिन समय के साथ और लापरवाही के कारण ये और भी घातक होते चले जाते हैं। नाक बहना, हल्की खांसी आना, लाल और गीली आंखें, बलगम आना, नाक बंद हो जाना, यही लक्षण कुछ दिन बाद और भी ज्यादा बुरे हालत पैदा कर देते हैं। खांसते या सांस लेते समय वूप की ध्वनि निकालना, उल्टी आना, थकान होना, हड्डियों और मांसपेशियों में दर्द, हल्का बुखार, सांस लेने में दिक्कत होना, गले में बहुत दर्द होना। बच्चों में अक्सर खांसी नहीं आती, बल्कि उन्हें सांस आना बंद हो जाती है। काली खांसी के घरेलू उपचार। अदरक शहद का रस। अदरक एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है। अदरक की एंटीबैक्टीरियल शक्ति काली खांसी को ठीक करती है। अदरक को अच्छे से कूट के और निचोड़कर उसका रस निकले। अब उसमें 1 चम्मच शहद डालें। शहद गले की रिफनेस और जलन को दूर करता है। इस मिश्रण को दिन में 2 से 3 बार पिए। हल्दी दूध, टर्मरिक मिल्क। हल्दी दूध का सेवन तो हर इंसान को रोजाना करना चाहिए। हल्दी के एंटीविरल और एंटीबैक्टीरियल गुण काली खांसी से निजात पाने में बहुत मददगार होते हैं। एक गर्म ग्लास दूध के और उसमें आधा चम्मच हल्दी मिलाकर पिए। ग्रीन टी। ग्रीन टी। ग्रीन टी काफी हर्बल और फायदेमंद होती है। ग्रीन टी की पत्तियां एंटीबैक्टीरियल और एंटीऑक्सीडेंट्स होती है। ग्रीन टी के खास गुण वजन घटाने और बीमारियों में कारगर होने के साथ ही खांसी से भी निजात दिलाने में काफी मददगार है। दिन में 1 से 2 बार ग्रीन टी का सेवन करने से गले को बहुत आराम पहुंचता है। गरारे, कैरेट। पुराने समय से ही गरारे करने की परंपरा चली आ रही है। सर्दी, खांसी और गले में खराश आने पर घरेलू नुस्खों के तौर पर सबसे पहले लोग गरारे करते हैं। गरारे करना गले के लिए बहुत फायदेमंद होता है। गरारे करना सबसे किफायती घरेलू उपचार है। यह सूजन तो कम करता ही है, साथ में बैक्टीरिया भी साफ करता है। गर्म पानी में 1 चम्मच नमक मिलाएं और इसके गरारे करें। नींबू और शहद पानी, लाइम एंड हनी वाटर। नींबू विटामिन सी से भरपूर होता है। यह एंटीबैक्टीरियल होता है। इसके सेवन से इम्यून सिस्टम शक्तिशाली बनता है और संक्रमण से बचाता है। सूखी खांसी से निजात पाने के लिए नींबू और शहद पानी का इस्तेमाल करना कारगर विकल्प है। 1 ग्लास गर्म पानी में नींबू का रस निचोड़ें और 1 चम्मच शहद मिलाकर पिएं। आप इस पानी का सेवन दिन में 2 से 3 बार कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें।